हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी आज की एक और वीडियो में। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए कि कैसे आप जो अपने डिवाइस में जो आपकी कीबोर्ड साउंड होती है उसको आप कैसे ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों अपने टाइम में इसके आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे स्वाइप करेंगे। स्वाइप करने के बाद दोस्तों हमारे सामने एक ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे सेटिंग्स का आपको उस पर क्लिक करना होगा कुछ इस तरीके से। क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे सामने एक ऑप्शन दिख जाए, यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपको उस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह। क्लिक करने के साथ दोस्तों आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन हो जाएंगे। इनमें दोस्तों हम यहाँ पे थोड़े से स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों हमारे सामने एक ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे सिस्टम साउंड एंड वाइब्रेशन कंट्रोल का, आपको उस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के साथ दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हमारे सामने एक ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे सैमसंग कीबोर्ड का, आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते के साथ दोस्तों हमारा जो कीबोर्ड का साउंड है वो हमारे यहाँ से ऑन हो चुका है कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक था। बाकी आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक करें, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।